बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और बहुत ही मज़े में होंगे। तो आज मैं बना रही हूँ स्पाइसी चिकन चीज़ ब्रेड। तो उसके लिए मुझे चाहिए, मैंने चिकन लिया है हाफ़ कप, ब्रेड लिए हैं मैंने 6 अदद लिए हैं, और एक छोटे साइज़ की मैंने प्याज ली है। छोटे साइज़ का मैंने टमाटर लिया है, बीज निकाल के बारीक बारीक काट दिया है। शिमला मिर्च भी मैंने छोटे साइज़ की ली है। सोया सॉस लिया है, और ये मैंने नमक लिया है, चिली सॉस लिया है, काली मिर्च है और केचप है, और मैंने सिरका लिया है। चीज़ है ये मैंने स्लाइस वाली चीज़ ली है। तो मैंने एक पैन लिया है, गैस पे रखा है, उसमें मैंने 1 चम्मच मैंने तेल डाल दिया है, और अभी इसमें ये चिकन डाल दूँगी। ये छोटे छोटे पीस कर लें आप चिकन के। इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। इसका आ गया है कलर वाइट, तो अब इसमें प्याज डाल देंगे। और साथ में ये भी टमाटर डाल दूँगी। ये शिमला मिर्च मैंने डाल दी है। इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, और फिर ऊपर से तकरीबन 5 मिनट के लिए ढक देंगे। ये मैंने 5 मिनट के लिए इनको ढक दिया था। थोड़ा मज़ीद इनको पका लेंगे। अब इसमें डाल रही हूँ मैं, ये नमक डाल रही हूँ, काली मिर्च डाल देंगे। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अब सोया सॉस डाल रही हूँ, चिली सॉस, और ये सिरका अभी डाल रही हूँ, ये भी 1 चम्मच है। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे और पका लेंगे। इसको हल्की आंच पे तकरीबन 10 से 12 मिनट के लिए पका लेंगे। पकने के लिए छोड़ दिया है। तो ये देखें, ये तैयार है। अभी एक इसको मैं बोल में निकाल लूँगी। इसको ठंडा होने के लिए साइड पे रख देंगे, जब तक ये ब्रेड स्लाइस जो है कटिंग कर लेंगे साइड से। इस तरह से साइड से कटिंग कर लेंगे। सारे ब्रेड इसी तरह से कटिंग कर लेंगे। कटिंग हो चुकी है। अभी इनकी फिलिंग करेंगे। पहले केचप लगाएंगे। अच्छी तरह से केचप लगा दिया है, और अभी इसमें ये जो चिकन अभी बनाया है, इसको इस तरह से सेट कर देंगे। इसको बहुत ही मज़े की रेसिपी है, बहुत ही मज़े की बनती है, बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं। और ये अभी ऊपर चीज़ का एक स्लाइस रख दूँगी। इस तरह से चीज़ का स्लाइस रख दिया, ऊपर से ब्रेड रख दूँगी। अच्छी तरह से इसको दबा देंगे। तो इसी तरह से सारे तैयार कर लेंगे। ये मैंने एक पैन में जो है, अभी आंच मैंने नहीं ऑन की है, गैस नहीं ऑन की है। इस तरह से पहले रख दूँगी, फिर ऊपर से ढक दूँगी। तकरीबन 5 मिनट के लिए इसको मैंने रख दिया है, और 5 मिनट बाद अभी चीज़ मेल्ट हो चुकी है। इस तरह से अभी इसको निकाल देंगे, और बाकी के भी इस तरह से रेडी कर लेंगे। ये अभी दूसरे में रख रही हूँ ब्रेड, इसको भी इसी तरह से कुक कर लेंगे। ये देखें, बहुत मज़े के तैयार हैं। घर में ज़रूर ट्राई करें, और मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। दुआ में याद रखें, अपना बहुत ख्याल रखना। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।